गुड मॉर्निंग दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास 4440 का एम्पलीफायर आया है रिपेयर के लिए। ये देखिए, ये 4440 का एम्पलीफायर है 6 वॉल्यूम का। ये देखिए, तो चलिए इसे चेक करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं। सबसे पहले इसका वायर को जोड़ लेते हैं। ये एसी इन का है, तो इसे जोड़ते हैं। ये देखिए, हमने दोनों वायर को जोड़ लिया है। तो चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं इस बोर्ड में। ये देखिए, हमारा यूएसबी किट में लाइट आ गया है। तो चलिए इस तरफ बॉक्स को जोड़ के देखते हैं इसमें हमारा साउंड आ रहा है या नहीं। पहले इसे हटा देते हैं। ये देखिए, दोनों पॉइंट में बॉक्स को जोड़ेंगे। तो चलिए इसे जोड़ते हैं। चलिए इसे एसी सप्लाई देते हैं और देखते हैं इसमें साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए, इसे हमने एसी सप्लाई दे दिया है। ये देखिए, इसमें एक पेज में हमारा साउंड आ रहा है। चलिए उस तरफ जोड़ते हैं। पहले इसे हटा देते हैं एसी सप्लाई को। ये देखिए, हमने बॉक्स को जोड़ लिया है। ये देखिए, चलिए इसे चेक करते हैं इसमें से साउंड आ रहा है या नहीं। ये देखिए, इसमें हमारा लाइट आ रहा है। ये देखिए, इसे हमने फुल वॉल्यूम कर दिया है, फिर भी इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए, मतलब कि इसका एक आईसी का प्रॉब्लम है। तो चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं इसमें से साउंड क्यों नहीं आ रहा है। हमारा आईसी ख़राब है या कुछ वायर टूटा हुआ होगा, इसी चलते इसमें साउंड नहीं आ रहा। तो चलिए इसे खोलते हैं और देखते हैं। सबसे पहले इसका एसी करंट हटा देते हैं, बॉक्स को भी। चलिए इसे खोलते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, इसे हमने खोल लिया है। ये देखिए, यहाँ पर हमारा 12 का ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और इस जगह पर 2 आईसी है हमारा 4440 का, और ये हमारा 7805 का आईसी है। इसमें से 5 वोल्ट निकलता है हमारा यूएसबी किट के लिए। तो चलिए इसे चेक करते हैं। सबसे पहले इसका वोल्टेज चेक करते हैं। हमारा इसमें से साउंड आ रहा है, इस पॉइंट से साउंड नहीं आ रहा है। तो हमारा ये वाला पॉइंट है। तो चलिए आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं। इसे हम बिना खोले ही चेक करेंगे। तो चलिए आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाते हैं। चलिए मल्टीमीटर को इस तरह से रख देते हैं। हम मल्टीमीटर को 1000 के रेंज पर सेट करेंगे डीसी के इस जगह पर, और उसके बाद इसका नेगेटिव पॉइंट को हम इस जगह पर जोड़ देंगे, बैटरी के नेगेटिव पॉइंट पर, इस तरह से। चलिए आपको चेक करके दिखाते हैं। तो इसे हम एसी सप्लाई देते हैं। ये देखिए, इसमें हमारा लाइट आ गया है। ये देखिए, चलिए इसका वोल्टेज देखते हैं। इस जगह पर देखते हैं कितना दे रहा है।
ये देखिए इस जगह पर हमारा 6 वोल्ट 5 वोल्ट हो रहा है, इसमें हमारा 12 वोल्ट आना चाहिए था। चलिए इस तरफ देखते हैं। ये वाला पॉइंट हमारा आईसी का है, एक है ये वाला पॉइंट। इस जगह पर हमारा जम्पर लगा हुआ है। ये देखिए इस जगह पर हमारा 11 वोल्ट आ रहा है, मतलब कि आईसी में हमारा वोल्टेज पहुंच रहा है। दूसरा आईसी का भी देखते हैं, ये वाला पॉइंट है। ये देखिए इसमें भी हमारा 11 वोल्ट आ रहा है। चलिए इसका आईसी को हीट हो रहा है या नहीं उसको देखते हैं। अभी तक हमारा आईसी में हीट नहीं हुआ है, ये देखिए। तो चलिए इसे हम ऐसे ही चेक करेंगे बिना खोले ही, उसके बाद इसको चेक करेंगे कि ये हमारे इसमें से साउंड आ रहा है या नहीं। तो चलिए इस तरह बॉक्स को जोड़ते हैं। आप बिना खोले ही आईसी को चेक कर सकते हैं सही है या ख़राब है। तो चलिए हम आपको चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए इसमें हम बॉक्स को जोड़ दिए हैं। अभी इसमें से थोड़ा साउंड आ रहा है, ये देखिए इसका साउंड गया। ये देखिए इसमें साउंड आ रहा है, ये देखिए इसका फिर से साउंड चला गया है। इसमें हमारा लूज कनेक्शन है, इसी के चलते इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा है। चलिए आपको सही से दिखाते हैं। ये देखिए इस जगह पर हमारा 2 रेजिस्टर लगा हुआ है। तो ये वाला पॉइंट हमारा है R11। ये देखिए इसे टच करने पे हमारा साउंड क्लियर आ रहा है, ये देखिए। मतलब कि इस रेजिस्टेंस का लूज कनेक्शन है, इसी चलते इसमें से हमारा साउंड आ नहीं रहा है। और अब इस जगह पर भी चेक कर सकते हैं। इस जगह पर हमारा 2 रेजिस्टेंस लगा हुआ है, इस जगह पर ये देखिए इसे भी टच करने से हमारा साउंड आ रहा है। मतलब कि इसका लूज कनेक्शन है, इसी चलते इसमें हमारा साउंड नहीं आ रहा था एक आईसी से। तो आप बिना खोले ही आईसी को चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको चेक करके दिखाते हैं। ये देखिए हमने बॉक्स को जोड़ लिया है, ये देखिए। तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है, आपको एक पेचकस ले लेना है इस तरह का। और ये देखिए इस जगह पर हमारा 2 रेजिस्टर लगा हुआ है, ये हमारा R11 का है। आपको इस जगह पर टच करना है। अगर इसमें से साउंड आ रहा है होने से आपका आईसी सही है, अगर टच करने के बाद भी साउंड नहीं आएगा होने से आपका आईसी ख़राब है। ये देखिए इस जगह से हमारा साउंड आ रहा है, मतलब कि जो हमारी ये आईसी है, ये आईसी हमारा सही है। और इस जगह पर भी हमारा 2 रेजिस्टर लगा हुआ है। तो चलिए इस जगह पर टच करके देखते हैं। ये देखिए इसमें से भी साउंड आ रहा है, मतलब आगे तरफ चेक करते हैं। और इस जगह पर भी 2 रेजिस्टर लगा हुआ है, दोनों आईसी का अलग अलग का है। तो ये वाला पॉइंट है, ये देखिए इसे भी टच करने पर हमारा साउंड आ रहा है। और ये जो दोनों वायर निकला है, ये दोनों आईसी का है, इस रेजिस्टर से निकला है। तो चलिए इस जगह पर देखते हैं। ये देखिए इस जगह पर भी हमारा साउंड आ रहा है, मतलब कि जो हमारी ये स्विच है यही ख़राब है, इसी के चलते इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा था। तो इस दोनों पॉइंट को हम इस जगह पर देखिए 2 वायर निकला है हमारा यूएसबी किट से, ये दोनों को हम इस जगह पर टच कर देंगे एक साथ, होने से जो हमारा ये प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए आपको टच करके दिखाते हैं। सबसे पहले इसका एसी करंट हटा देते हैं। चलिए इसे टच करते हैं। ये वाला पॉइंट है, पहले से ही एक वायर का कनेक्शन किया हुआ है, ये देखिए ये रेड वाला का। तो हम ये इसको करते हैं पीला को। इस तरह से ये देखिए। तो चलिए आप देखते हैं इसमें से साउंड आ रहा है या नहीं। थोड़ा वॉल्यूम को हटा देते हैं, इसे ऐसे करने देते हैं। चलिए साउंड को बढ़ाते हैं। इसका वॉल्यूम थोड़ा सा दिक्कत है। ये देखिए अब हमारा आईसी से साउंड आ रहा है, मतलब कि ये जो स्विच है यही प्रॉब्लम, इसके चलते इसमें से हमारा साउंड नहीं आ रहा था। तो चलिए आप इसको हम आपको बजा के दिखाते हैं। तो चलिए इसे पेन ड्राइव लगाते हैं। ये देखिए हमारा पेन ड्राइव चालू हो गया है।
चलिए साउंड देते हैं। ये देखिए इसमें से हमारा साउंड आ रहा है, इससे हम आपको ज़्यादा बजा के नहीं सुना सकते हैं। आप इस तरह का प्रॉब्लम को बहुत आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं आईसी को बिना खोले ही।